अरे चपते अरे हो गया। चपते अरे रेंज चल गई वो। ये डोर स्विच इसका डायरेक्ट करो ना। IFT की मशीन है। तो IFB फ्रंट लोड। अब तेरा मोबाइल रखना। ये डाल दो। इसका डोर स्विच खराब है। चल गई ना, हट जा। अब इसको अपन बंद करते। अब गेट कितनी देर बाद खुलती है? देखो यहाँ से देख मेरे बच्चे, गेट जैसे खोलेगी ना पत्ती उचक जाएगी। तो यहाँ से खोलूँगा गेट, मत वहाँ से भी खुल जाता है नीचे से। सही। करंट आ जाएगा तेरे कड़ा लोहे का, जरा सा वो तार में टच हुआ चिपक जाएगा। अभी काहे का करंट? इस कैमरे को लेके फिरता हूँ। ये पत्ती का करंट होगा नहीं। ये भी डोर स्विच लगा है इसका, खोलेंगे तो भी नहीं खुलता है। तो डायरेक्ट खोलते कैसे खोलेगा? ये खुला खुलता है। नहीं खुला है। खुल गया, अब खुल गया। वापिस लिखा है ना डोलना, देखना। क्या लिखा है ना, डोर। ले इधर आ वापिस। ये इसको आगे खसका दो, ये वाले को यहाँ पेचकस से धक्का आ गया। दबा दे आगे, बस लग गया। मशीन स्टार्ट हो गई। ठीक है।